खुशबू तो आ गया है पूरा किचन में। देखते हो गया कि नहीं। एकदम हो चुका है। देखिए राइस भी टेढ़ा टेढ़ा हो गया है। एकदम दम बिरयानी रेडी है। इसको निकाल के साइड में रख देंगे। अगर आपको घर पे बनाने के लिए सीखना है दम बिरयानी तो डिस्क्रिप्शन में देखिए वीडियो का लिंक डाला है मैंने, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जो लाल वाला बटन दिख रहा है उसको दबा दीजिए, जल्दी से दबा दीजिए। धन्यवाद।